सब समझ में आ रहा है बाबूजी मेरे, ये सब किया धरा आपका है। ये क्या कर रहा है? वही जो बेटे को अपने बाप के लिए करना चाहिए। बाप? बेटा? किसका बाप? किसका? कौन बाप? भाई दिमाग खराब हो गया कि तेरा? बलवान भैया ध्यान से सुन लो, अगर तुमने बाबूजी की तरफ एक उंगली भी करी ना तो मैं तुम्हारा हाथ तोड़ के रख दूंगा। हाँ? आज तू भी पिटेगा और तेरे बाबूजी भी पिटेंगे और तेरी बहन भी पिटेगी। बलवान भैया खबरदार, बलवान भैया के मेरी चुया बहन पर हाथ उठाए तो। अरे खड़े खड़े मुंह क्या देख रहा है? माँ का दूध पिया, तोड़ दे उसके सारे दांत फटाफट से। चुप करो चुड़ैल मौसी। ओ नो दैया, ओ माई मैया, अपनी होने वाली भाभी को चुड़ैल कह रहा है ये मुस्टंडा फटाफट से। और तुम खड़े खड़े मुंह देख रहे हो? जाओ तोड़ दो इन सबके दांत फटाफट से। बीच में इसको जबान। बलवान भैया